विश्व प्रसिद्ध मां रजरप्पा के मंदिर की सीढ़ियों तक भैरवी नदी का पानी पहुंच गया है। दरअसल बीते 48 घंटे से लगातार हो रही बारिश के बाद भैरवी और दामोदर नदी उफान पर है। रामगढ़ के छतरपुर स्थित माता रजरप्पा के मंदिर में मंदिर की सीढ़ियों तक पानी पहुंच गया है। आसपास की दुकानें जलमग्न हो गई हैं। प्रशासन पूरी तरह से एहतियातन बरत रही है। मौसम विभाग ने पहले ही इसकी चेतावनी दे दी थी, इसलिए बहुत ज्यादा नुकसान तो नहीं हुआ है, लेकिन दर्शनार्थियों और आसपास के दुकानदार हालत से काफी परेशान हैं।